आ जाते हैं आज हम ब्रेकडाउन में ये गाड़ी को चेक करने के लिए टाटा सिग्ना BS4। इस गाड़ी में प्रॉब्लम है, स्टार्ट करने पे सुबह में गाड़ी में खटखटाहट की आवाज़ आ रही है और गर्म होने के बाद वो आवाज़ बंद हो जा रहा है। प्रॉब्लम बहुत काफ़ी है इसमें और हम इसमें लैपटॉप लगा करके चेक कर रहे हैं अपना इनलाइन 6 और उसके बाद हम चेक करेंगे इसमें क्या फॉल्ट कोड है। उसी आधार पे हम इसका काम करेंगे कि हमारी गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। अभी हम स्टार्ट कर करके चेक किए तो हमारी गाड़ी में उससे कुछ आवाज़ नहीं है और कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा है। फिर भी हम इसका स्कैनर लगा करके करते हैं चेक और देखते हैं हमारा फॉल्ट कोड क्या आ रहा है। बीमारी तो काफ़ी पेचीदा है क्योंकि ड्राइवर साहब बता रहे हैं कि उसको सुबह में ही सिर्फ स्टार्ट करते हैं तभी खटखटाहट की आवाज़ आती है और गाड़ी कुछ दूर चलने के बाद आवाज़ बंद हो जाती है। सिर्फ मॉर्निंग में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है और पहले गाड़ी में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं था। और गाड़ी का प्रॉब्लम आप देख सकते हैं कि फॉल्ट कोड हमारा क्या दे रहा है। फैन विस्कस के रिलेटिव और वायरिंग शॉर्ट सर्किट के रिलेटिव कुछ फॉल्ट कोड आ रहे हैं। आप देखिए आपका फॉल्ट कोड आपके सामने है, देख सकते हैं आप। फैन विस्कस का ही है ज़्यादातर फॉल्ट है इसमें और इसकी वायरिंग में प्रॉब्लम है तो हम इसको चेक करते हैं मैनुअल तरीके से भी, क्योंकि फैन विस्कस के वायरिंग से ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो हम इसका खोल लेते हैं फ़िल्टर और देखते हैं फ़िल्टर में पानी भी आया हुआ हो सकता है। इसकी वजह से नोज़ल में पानी जाने की वजह से भी खटखटाहट की आवाज़ आ सकती है। लेकिन वो तो बता रहे हैं कि सुबह सुबह ही सिर्फ स्टार्ट करने पे ऐसा आवाज़ है और बाकी टाइम तो नहीं है। तो हम इसको फ़िल्टर को बढ़िया तरीके से कर लेते हैं वॉश कर करके लगाते हैं इसके फ़िल्टर को, क्योंकि पार्टी के पास उतना पैसा है नहीं कि वो फ़िल्टर चेंज कराएंगे। इसलिए हम अच्छी तरह से सही फ़िल्टर को कर लेते हैं वॉश करने के बाद इसको लगा देंगे। सलाम भाई हमारे बहुत पटक करके इसको वॉश कर रहे हैं अच्छी तरीके से। तब तक हम चेक कर लेते हैं कॉमन रेल का कपलर चेक करने पे पता चलता है कि कपलर भी टूटा हुआ है कॉमन रेल का, उसके वजह से भी खटखटाहट की आवाज़ आती है। लेकिन ये बीमारी इनका है मॉर्निंग में। कॉमन रेल की वजह से तो एनी टाइम भी कर सकता है, किसी टाइम भी कर सकता है, मॉर्निंग का कोई इसमें करना नहीं है। तो इसको हम कॉमन रेल